रात अब अपने सबसे खतरनाक रूप में थी। आसमान से गिरती बर्फ अब रुकने का नाम नहीं ले रही थी। कई जगह आग बुझने लगी। अरे इधर आग बुझ गई, लकड़ियाँ खत्म हो रही हैं। सरपंच जी, ये गाय उठ नहीं पा रही। गांव में कोई डॉक्टर नहीं था, रास्ते बर्फ से बंद हो चुके थे। दादाजी, अब आप ही कोई रास्ता दिखाइए। हम कैसे इस मुश्किल वक्त से बाहर निकल सकते हैं? अगर अभी इसे गर्मी नहीं मिली तो ये सुबह नहीं देख पाएगी।